ନାଳ ଏଣୁ ଶ୍ରେଷ୍ଠ ହେଲା ଜିହ୍ୱାରେ ତୋ ନାମ ଧରିଲା ଗୋବିନ୍ଦ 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 ପଦୁ ଗଡ଼ୁଛି ମକରନ୍ଦ ଯେଣୁ ତୋ ନାମ ଉଚ୍ଚାରିଲା ସକଳ ତପସେ ହୁକଲା ଗୋବିନ୍ଦ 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 ପଦୁ ଗଳୁଛି ମକରନ୍ଦ ହୋମାଦି କଲା ବେଦ ମନ୍ତ୍ରୀ ସ୍ନାନ ସେ କଲା ଲାଲା ତୀର୍ଥେ ଗୋବିନ୍ଦ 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 ମକରନ୍ଦ ତାପରେ ନାହିଁ ସଦାଚାର ତୋ ନାମ ଜିହ୍ୱାରେ ଯାହାର ଗୋବିନ୍ଦ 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 ପଦୁ ଗଳୁଛି ମକରନ୍ଦ ସମଗ୍ର ବେଦ ସେ ପଢ଼ିଲା ଯେ ତୁମ୍ଭ ନାମ ଉଚ୍ଚାରିଲା ଗୋବିନ୍ଦ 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 ପଦୁ ଗଳୁଛି ମକରନ୍ଦ ବୋଲ ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ଭଗବାନ କି ଆହା ସାଧାରଣ ଭକ୍ତମାନଙ୍କ ପାଇଁ କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ପ୍ରଶସ୍ତିର ମାର୍ଗ ପ୍ରଶସ୍ତ ମାର୍ଗ ମା ଦେବୌତୀ ଭଗବାନ କପିଳକୁ ଶୁଣାଇ ଦେଲେ କହିଲେ ପ୍ରଭୁ ଅନେକ ବେଦ ପାଠ କରିବା ଦ୍ୱାରା ଯେଉଁ ପୁଣ୍ୟ ଫଳପ୍ରାପ୍ତ ହୁଏ ଅନେକ ବଡ଼ ବଡ଼ ଯଜ୍ଞ କରିବା ଦ୍ୱାରା ଯେଉଁ ପୁଣ୍ୟ ଫଳପ୍ରାପ୍ତ ହୁଏ କେବଳ ଜଣେ ଦୁରାଚାରୀ ବ୍ୟକ୍ତି ବା ଜଣେ ଚାଣ୍ଡାଳ ଯଦି ଭଗବାନଙ୍କର ନାମ ଉଚ୍ଚାରଣ କରିଦେଲା ତାକୁ ମଧ୍ୟ ସେ ଯଜ୍ଞର ଫଳ ମିଳେ ବେଦ ପାଠି ସୁନ୍ଦର ବେଦ ପାଠ କରୁଛନ୍ତି ଯାଜ୍ଞିକ ବ୍ରାହ୍ମଣ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଯଜ୍ଞ ନିଷ୍ପାଦନ କରୁଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଏତେ ଗୁଡ଼ିଏ କଠିନ କାମ ସିଦ୍ଧି କରିସାରିଲା ପରେ ତାଙ୍କୁ ଯେଉଁ ଫଳପ୍ରାପ୍ତି ହେବା କଥା କିନ୍ତୁ ଜଣେ ଚାଣ୍ଡାଳ ଯଦି ଭଗବାନଙ୍କର ପବିତ୍ର ନାମକୁ ତୁଣ୍ଡରେ ଉଚ୍ଚାରିଦେଲା ତେବେ ବିଚାର କରନ୍ତୁ ତ ଭଗବାନଙ୍କର ନାମର ମହିମାକୁ ବର୍ଣ୍ଣନା କରିବାକୁ ଯାଇ ମା ଦେବହୂତି କେଡ଼େବଡ଼ କଥା କହିଦେଲେ ତେଣୁ ଚଣ୍ଡାଳଟିଏ ଯଦି ଭଗବାନଙ୍କ ନାମ ତୁଣ୍ଡରେ ଉଚ୍ଚାରଣ କଲା ସେ ବେଦ ପାଠି ସହିତ ମଧ୍ୟ ସେ ତୁଳନୀୟ ହୋଇଗଲା ତାଠୁ ଅଧିକ ହୋଇଗଲା କାହିଁକିନା ବ୍ରାହ୍ମଣ ବେଦ ପାଠ କରୁଛନ୍ତି ସେ ତ ତାଙ୍କର କୁଳର ଧର୍ମ ବେଦଭ୍ୟାସ ଭବତେ ବିପ୍ର ବ୍ରହ୍ମ ଜାଣନ୍ତି ବ୍ରାହ୍ମଣ କିନ୍ତୁ ଅନ୍ୟ କୁଳରେ ଜଣେ ଜନ୍ମ ନେଇକରି ଯଦି ଭଗବାନଙ୍କର ନାମ କଲା ଏ ବେଦପଟି ବ୍ରାହ୍ମଣଙ୍କ ସହିତ ମଧ୍ୟ ତୁଲ୍ୟ ହୋଇପାରିଲା ବୋଲି ମା କହୁଛନ୍ତି ଯେଣୁ ତା ନାମ ଉଚ୍ଚାରିଲା ସକଳ ତପ ସେହୁ କଲା ହୋମାଦି କଲା ବେଦ ମନ୍ତ୍ରେ ସ୍ନାନ ସେ କଲା ନାନା ତୀର୍ଥେ ସେ ଭଗବାନଙ୍କର ନାମ ଉଚ୍ଚାରଣ କରୁ କରୁ ତାର ସବୁ ହୋଇଗଲା ବିଭିନ୍ନ ସ୍ନାନ ହୋଇଗଲା ବିଭିନ୍ନ ତୀର୍ଥରେ ଭଗବାନଙ୍କ ନାମ ଉଚ୍ଚାରଣ କଲା ତାର ବେଦ ମନ୍ତ୍ରରେ ଯଜ୍ଞ ହୋଇଗଲା ତାପରେ ନାହିଁ ସଦାଚାର ତୋ ନାମ ଜିହ୍ୱାରେ ଯାହାର ତାର ନିହାତି ସଦାଚାର ଆବଶ୍ୟକତା ନାହିଁ ଭଗବାନଙ୍କର ନାମ ଯିଏ ଉଚ୍ଚାରଣ କରୁଛି ସମଗ୍ର ବେଦ ସେ ପଢ଼ିଲା ଯେ ତୁମ୍ଭ ନାମ ଉଚ୍ଚାରିଲା ଯିଏ ଆପଣଙ୍କର ନାମ ଟିକେ ଉଚ୍ଚାରଣ କରିଦେଲା ସେ ସବୁ ବେଦ ପଢ଼ିଗଲା ବେଦର ସାର ତ ଓଙ୍କାର ରୂପେ ଥିଲା ବେଦ କେହି ନ ଜାଣି ତାର ଭେଦ ବେଦୁ ହୋଇଲା ନାନା ଗତି ତା ତତ୍ତ୍ୱ କେହି ନ ଜାଣନ୍ତି ତ ଖାଲି ଜଣେ ଭଗବାନଙ୍କର ନାମ ଉଚ୍ଚାରଣ କରିଦେଲେ ସେ ସବୁ ତାର ହୋଇଗଲା ମା ଏଇ କଥା କହିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଯେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ନାମ ସଂକୀର୍ତ୍ତନ କରୁଛି ମୋତେ ବେଦ ବେଦାନ୍ତ ଶାସ୍ତ୍ର ଜଣା ନାହିଁ ମୋତେ କାଣ୍ଡ ପୁରାଣ ଉପପୁରାଣ ଧର୍ମ ସାଂଖ୍ୟ ମୀମାଂସା ଜଣା ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ଏତିକି ସରଳ ସହଜ ଉପାୟରେ ଭଗବାନଙ୍କର ନାମ ଉଚ୍ଚାରଣ କରୁଛି ମୁଁ ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ଭଳି ଭଗବାନଙ୍କ ପୁତ୍ର ରୂପରେ କୋଳରେ ପାଇଛି ୟାଠାରୁ ବଳି ଭାଗ୍ୟବତୀ ଆଉ କିଏ ଥାଇପାରେ ତେଣୁ ତୁମ୍ଭେ ଯେ ପରମ ପୁମାନ ଗୋବିନ୍ଦ ତୁ ବ୍ରହ୍ମ ଜଗତ ଜୀବନ ଗୋବିନ୍ଦ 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 ପଦୁ ଗଳୁଛି ମକରନ୍ଦ ଗୋବିନ୍ଦ ତୁମ୍ଭକୁ ନିଶ୍ଚଳ ମନରେ ଗୋବିନ୍ଦ ଯୋଗୀ ଭାବନ୍ତି ନିରନ୍ତରେ ଗୋବିନ୍ଦ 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 ପଦୁ ଗଳୁଛି ମକରନ୍ଦ ଗୋବିନ୍ଦ
कुल तेजे गोविंद विनाश करिछ सहजे गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद गोविंद तुम्हें कपिल वेद गर्भ गोविंद तू विष्णु व्यापी अछु सर्व गोविंद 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 मकरंद गोविंद बंदई तुम्हार चरण गोविंद तुबिनु न जान गोविंद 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 मकरंद गोविंद बोली श्रीमद भागवत भगवान की जय। आहा आज मां की प्रकार विनम्रता भगवान के चरण तले शरण नहीं कहुचंती प्रभु तुम्भे जे परम उपमान तु ब्रह्म जगत जीवन हे सृष्टिकर्ता हे पालनकर्ता हे संहारकर्ता तुमको निश्चल मनरे जोगी भावंती निरंतरे जोगी माने जेतवळे निश्चल भावरे आपण की भावना करंती आपण निजे गुण मान को निज तेजे विनाश करिच सहजे ये समस्त गुण मान को निज तेजरे सत्वगुण रजगुण तमगुण को आपण विनाश करिचंती महाप्रभु तुम्हें कपिल वेदगर्भ तू विष्णु व्यापीअु सर्व हे वेदगर्भ भगवान कपिल चराचर जगत को आपण व्यापीचंती आपणक चरण तले वंदना करुची माँ देवहूती भगवान के सर्वव्यापक तत्व को उपलब्धि कर सारे से जानी मोर जी पुत्र रूप से आसीचंती साक्षात भगवान विष्णु नारायण जहाँ नाम उच्चारण कले कृष्ण नाम अच्छी पुण्य जेते पापी न करी पारे पाप तेते जहाँ स्मरण करिबा अर्थ पापर पापी आउ पाप कुआडे रहे से भगवान आज मोर पुत्र होती मुते बड़ भाग्यवती सते निजकु अत्यंत भाग्यवती बोली मन करी कृतांजलि पुठरे दुई चक्षु प्रेमाश्रु गली पड़ुचे माँ भगवान आज तर पुहचे बड़ सौभाग्य क्या हुए से कथा को आज मैत्र ऋषि मैत्र मुनि विदुरजी की कहते हे विदुर बोलती मैत्रेय गो साई सुण विदुर मन दे गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद हे मंते दिव्य स्तुति करी आनंद मने मोद भरी गोविंद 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 मकरंद सुण हे विदु रत दंते जननी स्तव न करंते गोविंद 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 से जे कपिल भगवान साक्षाते पर मपुमान गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद गभीर वचन सधीरे कहिले जन निछामुरे गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद बोल श्रीमद भागवत भगवान की मैत्र मुनि कहते विदुरजी आज माँ देवहूति कृत्यकृत हो जाती भगवान को स्तुति करी भाव कहते हे प्रभु जगत जीवन तो पादे पशिली शरण महाप्रभु
आपण मोर पुत्र उपरे आसी साक्षात भगवान गभीर वचन सधीरे कहिले जननी छामुरे जितले माँकर स्तुति स्तव शुणी भगवान भी बड़ प्रसन्न होती धीर गंभीर कंठरे माँ को किसी कहवाक जा प्रभु तेबे कौन माँ को कहते कपिलवाच भोमात घेन मो वचन गोविंद मोहर वाक्य दिय मन गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद गोविंद जे मार्ग भजन प्रकार गोविंद कहिलु अग्रते तुम्हार गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद जेबे मार्गे तुम्हें जीव गोविंद एकांते कृष्ण को लभिब गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद गोविंद अचिरे लभिब मुक्ति गोविंद पाइण निश्चल भक्ति गोविंद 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 बोले श्रीमद भागवत भगवान की माँ देवहूति स्तुति स्तवरे भगवान कपिल संतुष्ट हो सुंदर मार्ग बतई दौंट भगवान कपिल कहते हे माँ भो मत घेन मो वचन मोहर वाक्य दिय मन माँ मत तो अनेक स्तुति कले स्तव कले मु तुम पुत्र तुम्हें मोर माता किंतु आज मु अनुभव करुची तुमर समस्त शारीरिक ज्ञान पुत्र माता पारिवारिक ज्ञान ये वैश्विक ज्ञान दूर हो जाइछि किंतु माँ जे मार्ग भजन प्रकार कहिलु अग्रते तुम्हर जिते प्रकार भजनर मार्ग तुम आगे आम कही जेबे मार्गे तुम्हें जीव एकांते कृष्ण को लभिब यही मार्ग गले तुम्हें निश्चय कृष्ण को पाइब भगवान आम मानक पाई माँ को माध्यम करी जेते जेते प्रकार मार्गर कथा शुणेचंती कहले सावधान करी शुण कौन सी गोटे रास्त तो जीवाक हम जाओ ना गले कौन हम ना अचिरे लभिब मुक्ति पाइण निश्चल भक्ति निश्चय मुक्ति मिलिब आउ निर्मल भक्ति मध्य प्राप्त हब अचिरे लभिब मुक्ति पाइण निश्चल भक्ति निश्चल भक्ति मिल भक्तिर तो मुक्ति निश्चित मिल कारण भगवान कपिल विशेषकर माँ को जिते तत्व कथा कहले श्रेष्ठ कथाटी भक्तिर कथा कहीदे कर्म कथा कही ज्ञान कथा कही शेषे किंतु भक्ति कथा कहले भक्ति प्रीति ना जार से काहू जाने मो पयर पुनश्च भगवान कहते माँ ए मार्गे श्रद्धा तुम्भे कर लभिब गोविंद पयर गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद एमते ब्रह्मवादी माने मोते लभंती सावधाने गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद एमंत ब्रह्मवादी माने मोते लभंती सावधाने गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद जहीरे मृत्यु भय नाही सुन जननी मन देही गोविंद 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 मकरंद तुम्हें पाइब से ही मते एणु कहली तुम्हते गोविंद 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 पदुगढ़ मकरंद एमंत जेहु न जानती से प्राणी मोते न भजंती गोविंद गोविंद गोविंद
मधुगड़ुछी मकरंद। बोले श्रीमद भागवत भगवान की जय। भगवान कहते हे माँ, ये जिते गुड़िए मार्ग ते मुगली ए मार्गे श्रद्धा तुम्हें कर लभिब गोविंद पयर। ये मार्ग प्रति टे श्रद्धा कले क्या आम समस्ते बुझुचे शुणुचे जानुचे किंतु आचरण कहीं करवा ना, खाली उच्चारण कले कौन हम कि आम जी कई आचरण न आणवा। परम कारुणिक सद्गुरुदेव बाबा श्री बैकुंठनाथ कहते मोर निवेदन निज आचरण आगे कर निष्कलंक जहार प्रभावे अनुगामी हेबे जेते तुम पाख लोक। निज आचरण शुद्ध नकरिण जेते शुष्क उपदेश समाज मध्यरे शांति परिवर्ते बुणे ठकामीर विष। निजे आचरण न करिकिरि सुखिला उपदेश गुड़िए देले समाज रे केवल ठकामीर विष बुणीमा छड़ा अन्य किछि नहि। संत महापुरुष माने जहाँ कही कामरे करके देखते आपने आचरी धर्म पर सिखाए, आग निजे आचरण कर तापर अन्य को सिखेब। तेणु भगवान कपिल माँ को कहते माँ मुते गुड़े उपदेश देली मार्ग बतईदेली ए मार्गे श्रद्धा तुम्हें कर लभिब गोविंद पयर। गोविंद पयर को प्राप्ति होगापी टे श्रद्धा दरकार ये मार्ग प्रति। जो माने ब्रह्मज्ञ माने ब्रह्मवादी माने मते लाभ करिचंती मार्ग ही मु तुमको बतईचि माँ। जो मार्ग को प्राप्ति हेले जन्म मृत्यु भय पड़ा को पड़े ना, कारण आमर भय अच्छी मृत्यु हम बोली किंतु बचार जार आशा नाई तार मृत्यु प्रति भय कहीं। तेणु तुम्बे पाइब से ही मत एणु कहले तुम्ब हिते यमंत जेहू न जानती से प्राणी मत न भजती। तुम्हें जो बाटे मत प्राप्ति हो पार से ही मार्ग गुड़िक मु तुमको कहीदेली। भगवान माँ को पाथे करी सारा जगत को ये उपदेश देले आमे जो जो मार्ग कथा शुणिले से मार्ग सिना चलिए आम ठिकना जगह पहुँचवा। यदि न चल आमको पहुँचब किए मैत्र मुनि विदुर को सही कथा कहते एमंत भावे आत्मा गति गोविंद देखाई देले रमापति गोविंद। गोविंद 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 पदुगड़ुछि मकरंद गोविंद। माता अनुमति नेले गोविंद तप साधने बने गले गोविंद। गोविंद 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 पदुगड़ुछि मकरंद गोविंद। बोले श्रीमद भागवत भगवान की भली भाव परम गति प्राप्ति होवार रास्ता बतई देइछन्दि भगवान। आमी मैंने आस्वादन करुथिले कर्मजोग ज्ञान जोग भक्ति जोग ये समस्त सांख्य तत्व को उपलब्धि करई सल्ला परे मैत्र मुनि कहते भगवान कपिल माता अनुमति नेले माँ को कहिले माँ तू टिके अनुमति दे कौन पाई तप साधने बने गले। जो तपस्यार मूर्ति भक्तिर मूर्ति होती भगवान कपिल माँ को समस्त कर्म रहस्य ज्ञान रहस्य भक्तिर रहस्य परम गति प्राप्ति होबार रास्ता सब बतई सरला परे माँ को अनुमति नहीं आज भगवान कपिल विदाय नौ। भक्त बंधु चिंता करंतु माँ वर्तमान समस्त साधनार मार्ग रे आगे जीवा प्रस्तुत। साधनार मार्ग सांख्य तत्व को भगवान जनई सरला परे निजे जो भगवान प्रस्थान करिसंती तपस्यापाई से समय माँ को स्थिति कौन हो जहाँ रक्त मांसर शरीर पुत्र को पाखर विदाय दबा के दारुण दुख हो माँ। ब्रह्मवादी देवहूति जोग मार्ग रे देले मती। गोविंद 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 पदुगड़ुछि मकरंद। आश्रम सर स्वती कूले जोग साधिले से निसले। गोविंद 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 पदुगड़ुछि म
रहिले पुत्र वाक्य घेनी से स्थाने कर्दम घरणी गोविंद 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 बोल श्रीमद भागवत भगवान की। आज भगवान कपिल माँ देवहूति ठारु विदाय नहीं चिंत माँ पुंकर विदाय हृदय विदारक किंतु उभय ब्रह्मवेता ये हूँ ब्रह्मवादिनी से निजे साक्षात ब्रह्म ही आसते पुत्र रूप से तेणु माँ बुझी जाइंती ये जो प्रस्थान ये दुख पाई नुहे मोर तपस्या पाई उद्दिष्ट निजे सरस्वती नदी कूल ब्रह्मवादिनी देवहूति जे एत बड़ भोग साम्राज्य थिले कर्दम ऋषि जहाँ पाई समस्त ऐश्वर्य खंदी थिले नौ नौटी कन्यार माँ एवं दशम गर्भतांकर थिले भगवान कपिल कम बड़ ऐश्वर्यशाली नथिले सबको तुच्छ कर आउ योग अभ्यास जाई कले निजे योग अभ्यास करिचंती सरस्वती नदी कूल सिद्ध आश्रम करी सेठी माँ कण करिचंती योग साधना करिचंती तपस्या करिचंती पुत्र विदाय पुत्र को विदाय दे जो दुख से दुख को निजर तपस्या बल से सही नहींचंती जानिचंती से तो भगवान साक्षात ब्रह्मपुरुष मोर पुत्र रूप से आसीथिले तांको पाई दुख करिया अपेक्षा तांकर विदाय मंगलमय हो जगतर मंगलमय हो सृष्टिर कल्याणकारी हो जो आदेश दे जाइछंती निर्देश रे तपस्या करिबा ये हूँ मोर धर्म निजे स्नान मार्जना त्रय काल गोविंद कुटिल अलका जटिल गोविंद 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 बोल श्रीमद भागवत भगवान की। माँ देवहूति सरस्वती नदी कूल तपस्या करुचंती केमिति तपस्या करुचंती ता आज नुहे आसंता काली आस्वादन करिबा आज समय जाइछि जगन्नाथ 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 पाई माम जगन्नाथ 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 रक्ष माम जगन्नाथ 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 पाही माम जगन्नाथ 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 रक्ष माम जगन्नाथ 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 पाही माम जगन्नाथ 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 रक्ष माम जगन्नाथ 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 पाही माम जगन्नाथ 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 रक्ष माम बोले जगन्नाथ महाप्रभु की।